من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين خاسم الجبارين مدرك الحاربين رب الشهداء والصديقين ثم الصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمي سيدنا المؤيد بشيرنا المشدد نذيرنا المجدد محمودنا الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل سيما بقية الله في الأرضين لعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسانية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة الناقوية والحيبة الأسكرية القائمة بالحق اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم سب ساتھ مل کے امام سبانہ کی سلامتی کی دعا پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائے فی حاضر ساعت وفی کل ساعت وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد اما بعد فقط قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها لهم أعين لا يبصرون بها لهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون فقد قال امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اللهم صل علی محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم فمن عرف فاطمۃ حق معرفتها فمن ادرک لیلۃ القدر فانما سمیت فاطمۃ لانک خلق فتم ان معرفتها حاضرین مجلس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میری عزیز مائر بہنیں سورہ اعراف کی 179 نمبر کی آیت کو میں نے سلام کلام کے طور پہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ اکثریت جنات اور انسان کی جن کے لیے ہم نے جہنم کی آگ کو پیدا کیا ہے یہ وہ لوگ ہیں لہم قلوب لا یفقہون بہا ہم نے ان کو دل دیے ہیں لیکن وہ سمجھتے نہیں ہیں لہم اعین لا یبصرون بہا ہم نے ان کو آنکھیں دی ہیں لیکن وہ دیکھتے نہیں ہیں لہم آذان لا یسمعون بہا ہم نے ان کو کان دیے ہیں لیکن وہ سنتے نہیں ہیں اولئک کالانعام سورہ اعراف کی 179 نمبر کی آیت میں پروردگار عالم یہ کہتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو جانوروں کی طرح سے ہیں بل ہم اضل بلکہ جانوروں سے بھی زیادہ گمراہ ہے اولئک ہم الغافلون یہی وہ لوگ ہیں جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں یہی وہ لوگ ہیں جو غافل ہیں
मेरी अजीज माँ बहने, मुसलसल हमारी गुफ्तगू चल रही है दिल के मुर्दा हो जाने की 10 वजूहात के ऊपर। वो कौन सी 10 वजूहात है, वो कौन से 10 सबब है, वो कौन से 10 रीजन है, वो कौन से 10 असबाब है जिसकी वजह से इंसान के दिल मर जाया करते हैं। अल्लाह के रसूल ये इरशाद फरमाते हैं कि सबसे पहली वजह तुम्हारे दिल के मुर्दा हो जाने की ये है कि तुमने अल्लाह की मारिफत तो हासिल की लेकिन अल्लाह की इताअत नहीं की। जब बंदा अल्लाह की मारिफत के बाद इताअत की मंजिल पे ना आए तो उसका दिल मर जाया करता है। दूसरी वजह अल्लाह के रसूल ये बयान करते हैं कि तुमने कुरान की तिलावत तो की लेकिन कुरान की बातों पर तुमने अमल नहीं किया, लिहाजा तुम्हारे दिल मुर्दा हो गए। यानी कि जब इंसान कुरान की बातों पर अमल न करे तो उसका दिल मर जाया करता है। तीसरी वजह अल्लाह के रसूल ये बयान करते हैं कि तुमने रसूल से मोहब्बत का दावा तो किया लेकिन औलाद रसूल से तुमने दुश्मनी रखी। जब कोई औलाद रसूल से बुग्ज रखता है, दुश्मनी रखता है तो उसका दिल मर जाया करता है। और चौथी वजह अल्लाह के रसूल ये बयान करते हैं कि तुमने शैतान से दुश्मनी का दावा तो किया लेकिन आमदन जान बूझ के तुम शैतान के रास्ते पर चले। मेरी अजीज माँ बहने, आज चूंकि हमारी गुफ्तगू पांचवें मरहले में दाखिल होने जा रही है तो असल आज की मजलिस का उन्वान या मौजू या जिस पर हमें गुफ्तगू करनी चाहिए ये पांचवी वजह है दिल को मुर्दा बनाने वाली, लेकिन चूंकि कल का मौजू ना मुकम्मल रह गया था तो आइए बहुत जल्दी जल्दी चौथी मौजू को हम कंप्लीट करें कि अल्लाह के रसूल जब शैतान मलून से मुलाकात करते हैं तो अल्लाह के रसूल ने पूछा था कि ए मलून इबलीस बता क्या मेरी उम्मत में कोई तेरा दोस्त भी है और कोई तेरा दुश्मन भी है। तो उस वक्त शैतान मलून ने कहा था कि हाँ या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत के 10 लोग जो है वो मेरे दोस्त है और दोस्त पर कल हमारी गुफ्तगू मुकम्मल हो चुकी थी। और फिर इसके बाद शैतान ने कहा कि हाँ या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत के 15 लोग जो है वो मेरे दुश्मन है जिसको मैं पसंद नहीं करता हूँ। सबसे पहले तो आप है या रसूल अल्लाह, दूसरा कल हमने 6 पर गुफ्तगू की थी, आज मुझे जल्दी जल्दी 15 तक मैं कंप्लीट करके आज पांचवें मौजू की तरफ आगे बढ़ना चाहती हूँ। मेरी अजीज माँ बहने, अल्लाह के रसूल से शैतान कहता है या रसूल अल्लाह मेरे सबसे पहले दुश्मन आप है, दूसरा मेरा दुश्मन आपकी उम्मत का वो औरत या वो मर्द है कि जो हमेशा बावजू रहते हैं, तीसरा आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो बावाज़े बुलंद अजान कहते हैं, हर नमाज से पहले अजान कहने वाले, ये मेरे दुश्मन है। या रसूल अल्लाह चौथा जो सखावत पसंद है, आपकी उम्मत का ऐसा शख्स जो है वो मेरा दुश्मन है। और फिर इसके बाद पांचवा, या रसूल अल्लाह आपकी उम्मत की इफ़ाफ बा इफ़त और अफीफा औरतें जो है वो मेरी दुश्मन है। और छठा, या रसूल अल्लाह आपकी उम्मत का वो शख्स मेरा दुश्मन है कि जिसके बारे में अल्लाह के रसूल ने इतनी ज्यादा ताकीद की, इतनी ज्यादा ताकीद की, और ये वही जवान है जिसके लिए रसूल अल्लाह ये कहते हैं कि मेरी उम्मत के उन जवानों को शैतान शदीद नफरत करता है, दुश्मनी रखता है। शैतान को वो जवान पसंद नहीं है, चाहे वो जवान लड़का हो चाहे वो जवान लड़की हो। अल्लाह के रसूल से शैतान कहता है वो आपकी उम्मत का जवान जो इताअते इलाही पर परवान चढ़े। इताअते इलाही पर परवान चढ़ना यानी क्या? अल्लाह के रसूल से शैतान मलून कहता है वो आपकी उम्मत का जवान बेटा या बेटी जो इताअत इलाही में परवान चढ़ता है, जब दुनिया में तमाम लोग सोते रहते हैं लेकिन ये जाग के अल्लाह की इबादत करता है। देखिए अगर सिर्फ जागना बता देता शैतान तो ये बात तो शायद कोई ये कह दे कि हाँ हमारे बच्चे सुबह की नमाज अव्वल वक्त उठ के पढ़ते हैं, लेकिन शैतान ने क्या कहा, आपकी उम्मत के वो जवान बेटे और बेटियां के जो इताअत इलाही पर परवान चढ़ते हैं, जो मुकम्मल इताअत परवरदिगार आलम करते हैं, नमाजों के साथ साथ इनकी जिंदगी का एक एक अमल जो है वो इताअत इलाही के मुताबिक होता है। और आइए मेरी अजीज माँ बहने, आज बहुत जल्दी जल्दी मैं इसके बाद वाले 9 लोगों को बयान कर दूं। कल 6 तक गुफ्तगू हुई थी, आज अगर 9 गिरोह को बयान करेंगे तो 9 और 6 मिलाकर हो जाएंगे 15। आइए मेरी अजीज माँ बहने, सातवां आपकी उम्मत का वो शख्स
जो मेरा दुश्मन है आलिम बाअमल, जो इल्म हासिल करे और उस इल्म पर अमल करे, जो बाअमल हो वो मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है। आपकी उम्मत का आठवां फर्ज जो हामिल कुरान है, हामिल कुरान यानी कौन, इसकी तफसीर में जाने का वक्त नहीं है, लेकिन कुरान के हामिल जो है वो मेरे दुश्मन है। और फिर इसके बाद शैतान मलून कहता है कि या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत का रहम दिल शख्स, आपकी उम्मत का वो शख्स जिसका दिल जो है वो बड़ा मेहरबान है, जो रहम दिल है, जहाँ पे अल्लाह के रसूल से शैतान ये कहता है कि रहम दिल लोगों को मैं दुश्मन रखता हूँ, ये मुझे अच्छे नहीं लगते। उसी के साथ साथ शैतान मलून जहाँ पे आठवां कहता है रहम दिल, नौवां कहता है रहम दिल, वहीं पे फौरन दसवां कहता है कि आपकी उम्मत के खैर ख्वाह लोग, जिसका दिल रहम तो है, रहम दिल के साथ साथ वो लोगों की हमेशा भलाई चाहते हैं, सबकी भलाई चाहते हैं, हमेशा खैर ख्वाही से काम लेते हैं, जो भी है उसके लिए उसके दिल में कोई बुग्ज हसद और कीना नहीं है, सबकी भलाई चाहते हैं। जो खैर ख्वाह होता है तो शैतान कहता है कि वो मेरा दुश्मन बन जाता है। और फिर इसके बाद शैतान कहता है आपकी उम्मत का ग्यारहवां वो इंसान जिसका अखलाक बहुत अच्छा हो, या रसूल अल्लाह वो मेरा दुश्मन है। और बार बार आपकी उम्मत के वो लोग जो हक के लिए तवाजो करते हैं, अखलाक की बात आई तो तवाजो भी अखलाक का एक हिस्सा है, खाक सारी से अपने आप को लोगों के साथ पेश आना, अच्छे अखलाक से पेश आना, हक के लिए तवाजो करने वाला बार बार। और फिर इसके बाद अल्लाह के रसूल से शैतान मलून कहता है कि या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत का तेरहवां वो शख्स के जो अपने नफ्स के खिलाफ मुसलसल जिहाद करे, अपने नफ्स के खिलाफ इताते परवरदिगार आलम करने वाला। और फिर इसके बाद अल्लाह के रसूल से शैतान मलून कहता है कि या रसूल अल्लाह, चौदवा आपकी उम्मत का वो शख्स मेरा दुश्मन है कि जो मौत की तैयारी करे, जो हमेशा मौत को अपनी नजरों के सामने रखे। और या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत का 15 नंबर का वो शख्स है जो मुझे बहुत ही ज्यादा, मैं उसे दुश्मन रखता हूँ, मैं उसे पसंद नहीं करता, जो फकीरों और मिस्कीनों से मोहब्बत से पेश आते हैं, जो फकीर और मिस्कीनों के साथ बड़ी मोहब्बत से पेश आते हैं। यानी कि आप अगर इन तमाम 15 लोगों का अगर निचोड़ निकाले तो एक चीज यकीनन आपको मिलेगी, जहां पे इंसान का अखलाक अच्छा बनेगा, जहां पे वो हक के लिए तवाजो करेगा, जहां पे वो फकीर और मिस्कीनों से खाकसारी से पेश आएगा, रहमदिल बनेगा, तो शैतान इन लोगों को पसंद नहीं करता है। और आइए मेरी अजीज माँ बहने, कल की मजलिस में जो एक हदीस मुकम्मल रह गई थी कि शहजादी फातिमा जहरा के पास एक शख्स आया और आने के बाद कहता है बीबी, क्या आपके पास आपके बाबा की कोई निशानी मौजूद है, क्या कोई यादगार आपके वालिद की आपके पास मौजूद है? और बीबी ने अपनी कनीज जनाबे फिज़ा से कहा था कि जल्दी से जाके वो पार्चा लेके आओ, वो कपड़े का टुकड़ा लेके आओ जो बाबा की यादगार है। और कनीज जनाबे फिज़ा जाती है, वो कपड़े का पार्चा और टुकड़ा लेके आती है, और शहजादी ने उसको इतना संभाल के रखा था कि बीबी ने उस पार्चे को खोला, उस कपड़े के टुकड़े को खोला जिसमें रसूल अल्लाह की 5 नसीहतें और 5 हदीसें लिखी हुई थी, जिसमें से एक मैंने कल बयान कर दी थी, आज आइए बहुत जल्दी जल्दी और 4 चीजें बयान कर दूं। शहजादी कौनैन ने उस पार्चे को खोल के कहा कि देखो ये मेरे बाबा की यादगार है, मेरे बाबा ने ये इरशाद फरमाया है। सबसे पहला जुमला जो उस पार्चे में लिखा था, उस हदीस को सुनने से पहले सूरे नज्म में खुदा अपने हबीब के बारे में क्या कहता है, वमा यंतको अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, मेरा हबीब कुछ नहीं बोलता अलावा ये कि वही ये परवरदिगारे आलम न हो। यानी कि ये जो रसूल बयान करते हैं ये भी वही के कलाम है, अलावा ये कि जो भी रसूल बयान करे अपनी जबान को नहीं खोलते जब तक वही नाजिल ना हो जाए। यानी कि ये 5 जुमले भी वही है परवरदिगार आलम है जो रिसालत माँ ने बयान किए, और यादगार के तौर पर शहजादी कौनैन के पास वो 5 चीजें बाकी थी। सबसे पहले बीबी ने कहा उस कपड़े में लिखा था कि वो मोमिन नहीं है, वो मोमिन कभी भी नहीं बन सकता जिसके शर से, जिसकी तकलीफ से उसका पड़ोसी अमान में न हो।
जो अपने पड़ोसियों को भी अमान न दे, जो अपने पड़ोसियों के लिए खैर का सबब न बने। और इसीलिए अल्लाह के रसूल क्या कहते हैं कि तीन चीजें जो है वो खुश नसीबी की अलामत है, और मैं वो तीनों चीजें बयान नहीं करूंगी वरना आज का भी मेरा मौजू नामुकम्मल रह जाएगा। लेकिन रसूल अल्लाह कहते हैं कि अच्छे पड़ोसी का मिलना तुम्हारी खुश नसीबी है, और बदबख्ती है अगर किसी को बुरा पड़ोसी मिल जाए, वो मोमिन है ही नहीं। रसूल अल्लाह कहते हैं जिसके शर से, जिसकी तकलीफ से उसका पड़ोसी जो है वो बचा हुआ ना हो, जो अपने पड़ोसियों को अजियत देता है वो असल में मोमिन नहीं है। और फिर दूसरा जुमला शहजादी कौनैन ने जो उस पारचे में से पढ़ा कि जो शख्स खुदा और कयामत के दिन पर यकीन रखता है, जो अल्लाह की जात पर यकीन रखता है, जो कहता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, जो कयामत के दिन पर अकीदा रखता है, तो उसे चाहिए कि हमेशा भलाई करे, हमेशा नेकी करे। अभी कुछ मौके ऐसे हैं जब इंसान नेकी नहीं कर सकता, तो दो चीजें रसूल अल्लाह ने बताई। जो शख्स रोजे कयामत और खुदा पर यकीन रखता है उसे चाहिए कि या नेकी करे, या नेकी नहीं कर सकता तो खामोश रहे, लेकिन अपनी जात की वजह से किसी के साथ बुराई न करे, आया जबान से, हो सकता है अपने आज़ा के जरिए से। दूसरा जुमला कि जो शख्स कयामत पर और खुदा की जात पर यकीन रखता है उसे चाहिए कि हमेशा नेकी करे, अगर नहीं कर सकता तो वो खामोश रहे लेकिन बुराई के लिए अपनी जबान को न खोले। और तीसरा जुमला, खुदा किसको पसंद करता है? कल मैंने बताया था खुदा नेक को पसंद करता है, बुर्दबार को, हिल्म वाले को, जिसके अंदर सब्र होता है उसे खुदा पसंद करता है। और तीसरी चीज अल्लाह के रसूल कहते हैं खुदा नेक को, बुर्दबार को और बाइफ्फत जो पाक दामन होते हैं ऐसे बंदों को खुदा पसंद करता है। उसके मुकाबले में खुदा पसंद किसको नहीं करता? तो बुरे लोगों को खुदा पसंद नहीं करता, जिद्दी लोगों को खुदा पसंद नहीं करता। ये वो लोग हैं जिनका अखलाक बुरा है तो खुदा उनको मोहब्बत नहीं करता है। और फिर इसके बाद चौथा जुमला कि शर्म और हया जो है वो ईमान का जुज है, ईमान का हिस्सा है, और ईमान का नतीजा जन्नत है। ईमान का नतीजा जन्नत है, जो मोमिन बनेगा उसके लिए जन्नत है। और आखिरी पांचवा जुमला, अल्लाह के रसूल ये इरशाद फरमाते हैं उस पारचे से, बीबी फातिमा जहरा ये बयान करती है कि पांचवा जुमला, बदगोई और नारवा कलाम का नतीजा जो है वो जहन्नम है। बदगोई और नारवा कलाम, ऐसे जुमले जो नहीं बोलने चाहिए, ऐसी बातें जो जबान से नहीं निकलनी चाहिए, उसका नतीजा आखिरकार जहन्नम है। अब हम और आप तो ये कहते हैं कि हम जन्नत हमारी कंफर्म है। आज का जो असल मौजू है, ये तो कल का मौजू था जिसको मैंने मुकम्मल किया, असल हमारी गुफ्तगू चल रही है कि वो कौन सी 10 वजूहात है जिससे दिल मर जाया करते हैं। तो चौथी वजह अल्लाह के रसूल ने कही कि तुमने शैतान से दुश्मनी का दावा तो किया लेकिन तुम आमदन शैतान के रास्ते पर चले, जानबूझ के शैतान के रास्ते पर चले। और आज का मौजू है दिल को मुर्दा बनाने वाली पांचवी चीज। अल्लाह के रसूल कहते हैं कि पांचवी चीज या पांचवी वजह जिससे दिल मुर्दा हो जाते हैं, तुमने जन्नत से मोहब्बत का दावा तो किया लेकिन तुम जन्नत के रास्ते पर नहीं चले, मगर तुमने अपने आप को जन्नत के रास्ते पर नहीं चलाया। जो नमाजों को कजा करता है ना, वो भी नहीं कहता मुझे जहन्नम में जाना है। जो गुनाह करता है वो भी नहीं कहता मुझे जहन्नम में जाना है। गुनाह करे लेकिन उम्मीद और तमन्ना यह है कि खुदा मुझे जन्नत में डाले, मैं जन्नत में चला जाऊं। तो मेरी अजीज माँ बहने, हमारा सबका अकीदा ये है, मैं भी आपसे ज्यादा मेरा अकीदा ये है कि हम तो शहजादी फातिमा जहरा की कनीज़े, कैसे हो सकता है बीवी हमें जन्नत में ना लेके जाए। और ऐसी ऐसी हदीस मिलती है, ऐसी ऐसी अहादीस, आप पढ़िए किताब खोल के, कि कयामत के दिन शहजादी फातिमा जहरा का शफाअत का दायरा इतना वसी होगा कि बीबी फातिमा जहरा दरे जन्नत पे जाके कहेगी। जाबिर वाली रिवायत कितनी बार आपने सुनी है, जनाबे जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी वाली। मैंने बिहारुल अनवार से मुतअद्दी मर्तबाइया में फातिमा की मजलिसों में इसको बयान किया आपके सामने कि जाबिर ने कहा था पांचवें इमाम से, फर्जंदे रसूल कोई ऐसी हदीस सुनाइए कि जब आपके चाहने वालों को सुनाऊं तो मेरे ईमान में और इजाफा हो जाए। मौला कोई ऐसी हदीस, और आप सब ने सुनी है कि पांचवें इमाम ने जो कहा
कि कयामत के दिन मेरी जद्दा जन्नत में नहीं जाएगी, लेकिन मेरी जद्दा पलटेगी और महशर के मैदान में आएगी। ताहिर जैसे अच्छे अच्छे दानों को चुन लेता है बुरे दानों से, ऐसे मैदान महशर से बीबी अपने चाहने वालों को चुन के दरे जन्नत पे लेके जाएगी। और ये मोतबर रिवायत, मैं ये नहीं कहती मोतबर रिवायत नहीं है, लेकिन आज मैं एक ऐसी हदीस सुनाना चाहती हूँ कि जिसमें बीबी फातिमा जहरा ने खुद बताया हमारा शिया कौन है, जिसमें किताब का हवाला है सहीफा फातिमा जहरा, बीबी का सहीफा, जो बीबी नमाजें पढ़ती थी, जो बीबी दुआएं करती थी, जो शहजादी कौनैन को रसूल अल्लाह ने बताया, इसी में से एक नमाज गुनाहों की मगफिरत के लिए। शहजादी कहती है कि मेरे बाबा ने मुझसे बताया कि ए बेटी फातिमा जहरा, हर शबे बुध को अगर कोई 6 रकात नमाज पढ़े और हर रकात में सूरे हम्द के बाद कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तौतिल मुल्क मन तशा व तंजुल मुल्क मिमन तशा व तुइज्जु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्ले शैइन कदीर, अला कुल्ले शैइन कदीर तक। ये 2 आयतें सूरह आले इमरान की, अगर कोई 6 रकात नमाज शबे बुध, 2-2 रकात मुस्ताद नमाज हमेशा 2-2 रकात की होती है, ये 6 रकात नमाज पढ़े, हर रकात में हम्द के बाद ये कोलिल्ला हुम्मा की आयत पढ़े, तो ए बेटी फातिमा जहरा नमाज के बाद वो खुदा से दुआ करे कि परवरदिगारा तू बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है, मेरे गुनाहों को बख्श दे। तो शहजादी कहती है मेरे बाबा ने मुझसे बताया कि ए बेटी फातिमा खुदा उसकी मगफिरत करेगा, उसको बख्श देगा। अब सवाल ये है, हमारा और आपका मसला ये है कि हम मगफिरत के बाद फिर से गुनाह की तरफ चले जाते, मगफिरत तो मिल चुकी, तौबा तो हो चुकी, लेकिन फिर इसके बाद गुनाह के रास्ते पर चले गए, तो इन गुनाहों का क्या होगा? खुद शहजादी ने अपने शियों के बारे में किताब सहीफे नमाज सहीफे फातिमा जहरा, शहजादी खुद ये कहती है वो हमारा शिया है ही नहीं, बीबी कहती है वो हमारा शिया है ही नहीं जो हमारे बताए रास्ते पर न चले, हमारे फरामीन के मुताबिक अमल न करे और हमारे मना किए हुए गुनाहों से वो बचे नहीं, वो हमारा शिया नहीं। शफाअत तो बीबी मुझे आपकी चाहिए, जन्नत में तो मुझे बीबी का कुर्ब चाहिए, लेकिन हिजाब बीबी बताया ऐसा मैं नहीं कर सकती, हिजाब ऐसा करूं जैसे मेरा दिल चाहे, जन्नत में मुझे बीबी के साथ जगह चाहिए। मैं अपने आप को कहती हूँ मैं बीबी की शिया हूँ, शहजादी खुद उस किताब में बयान करती है वो हमारा शिया। देखिए मैं आपको नाउमीद करना नहीं चाहती, जन्नत तो कंफर्म है, यकीनन मिलेगी, लेकिन कब मिलेगी वो भी बीबी ने बताया, वो भी शहजादी ने, किताब सहीफे फातिमा जहरा। शहजादी कहती वो हमारा शिया है ही नहीं जो हमारे बताए रास्ते पर न चले, वो हमारा शिया सिर्फ वही है जो हमारे फरामीन के मुताबिक अमल करे, चादर पहनने से पहले सोचे कि मेरी बीबी ने कौन सी चादर पहनने के लिए मुझे बताया, ये जो मैं चादर पहनती हूँ वो मेरा दिल चाहता है, दिल चाहे उसे इस्लाम नहीं कहते, जो अइम्मे मासूमीन बताए वो हकीकत में रास्ता है जन्नत तक पहुंचने का रास्ता, और जन्नत तक पहुंचने का रास्ता वही हमें बताएंगे। तो शहजादी कहती है हमारा शिया वही है, हमारे बताए हुए रास्ते पर चले, हम बताए उस पर अमल करें, हम जिससे मना करें वहां पे रुक जाए, और उसी हमारे शियों के लिए जन्नत है। अब बीबी ने आगे हदीस में इरशाद फरमाया, आगे शहजादी ने इरशाद फरमाया कि हमारा शिया वो है, हमारा चाहने वाला, चाहने वाला तो बाद में बीबी ने कहा, पहले शहजादी शियों की बात कर रही है, अब बीबी और क्वालिटीज बयान कर रही है। शहजादी कहती है हमारा शिया वही है कि जो हमारे दोस्तों से दोस्ती करता है, हमारे दुश्मनों से बुग्ज रखता है, हमारे दोस्तों से इनकी पर्सनल कोई दुश्मनी नहीं है क्योंकि इनके दिल में अहले बैत की मोहब्बत है, लिहाजा इसके दिल में बीबी फातिमा जहरा की मोहब्बत है, इसकी पर्सनल दुश्मनियां कुछ नहीं होती है, ये हमारे दोस्तों का दोस्त होता है, ये हमारे दुश्मनों का दुश्मन होता है। फिर शहजादी कहती है हमारा शिया वो है जो अपनी जान से, अपने माल से, अपने दिल से, अपने आजा से हमें दोस्त रखता है, न जबान से, बीबी कहती अपनी जात से, अपने माल से, अपनी तमाम आजा से, दिल की गहराई से वो हमसे मोहब्बत करता है, यानी बीबी के रास्ते पर चलने में उसे दुश्वारी नहीं होती है, उसको बीबी के बताए रास्ते पर चलने में तकलीफ
तकलीफ नहीं होती है, दिलो जान से हमारी इताअत करता है, ये दिलो जान से हमारे रास्ते पर चलता है, ये हमारा शिया है। आप बीबी कहती है हाँ कुछ लोग ऐसे होंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे। अब बीबी जिक्र करती है किन लोगों का, अब आप समझ जाइए, वो लोग जो जन्नत में आएंगे, होंगे जन्नत में, ये शिया नहीं होंगे। इन्होंने पूरी जिंदगी हमारे बताए रास्ते पर नहीं चले, कभी चले कभी नहीं चले, कभी अमल किया कभी अमल नहीं किया, कभी नेकी की कभी गुनाह कर दिए, ये उस गलत रास्ते पर चलने वाले। शहजादी कहती ये वो लोग हैं जन्नत में तब आएंगे, बाद में आएंगे, पहले तो इन्हें तकलीफों मुसीबतों परेशानियों में मुब्तला किया जाएगा, फिर इसके बाद कयामत की हौलनाक सख्तियों में इन्हें गिरफ्तार कर दिया जाएगा ताकि इनके गुनाह धुल जाए, ताकि इनके गुनाह खत्म हो जाए। बरजख का मरहला, महशर का मरहला। फिर शहजादी कहती है फिर कुछ लोग होंगे, सैफे फातिमा जहरा, फिर कुछ लोग होंगे कि कयामत में आएंगे फिर भी गुनाह बाकी है, इतने गुनाह लेके आए हैं, इतने गुनाह लेके आए हैं कि अभी इन्हें जहन्नम में डाला जाएगा, फिर जहन्नम में डाल के पहले तबके में डाला जाएगा, इनके गुनाह माफ कराए जाएंगे, फिर इसके बाद इनकी गुनाहों की धुलाई हो जाएगी, फिर ये जन्नत में आएंगे। चूंकि आखिरकार ये पहुंचे जन्नत में, शहजादी कहती आखिरकार किस चीज ने इसे जन्नत में पहुंचाया, बीबी कहती वो हमारी मोहब्बत है जिसने इनको जन्नत में पहुंचाया, ये हमारे मोहिब है, ये हमारे चाहने वाले है, ये हमारे वो दोस्त है जो मुकम्मल हमारी सीरत पे अमल नहीं करते। मेरी अजीज माँ बहने देखिए, खुद बीबी का कलाम है, मेरी तरफ से कोई कलाम नहीं है, मैंने आपको किताब का हवाला भी दे दिया, अगर आप चाहे तो किताब का सफा नंबर 87 आगाए महदी, अपनी किताब में 87 नंबर का सफा है और दोनों हदीसे 87 नंबर के 87 नंबर के सफे पर मौजूद है। मेरी अजीज माँ बहने अगर आप देखिए शिया ने फातिमा, अगर आप देखिए बीबी जहरा का शिया कौन है, तो यकीनन हमें पता चल जाएगा कि शिया बनने के लिए अगर हम चाहते जन्नत में सबसे बुलंद दर्जे पर कौन होगा, अहलुल बैत, अहलुल बैत से बुलंद दर्जे पर कोई नहीं होगा, और अगर हम चाहते हैं उस बुलंद दर्जे पर जहां पे जाके परवरदिगारे आलम हमें बीबी जहरा का कुर्ब नसीब करे, तो हमें बीबी का शिया बनना पड़ेगा। और ये वो शहजादी है, कौन सी शहजादी, जिसके लिए छठे इमाम ये कहते हैं, अजायब फातिमिया नाम की किताब है जिसमें बीबी फातिमा जहरा के अजायबात बयान किए गए, बीबी जहरा के फजाइल, जिसमें इमाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जब भी अल्लाह के रसूल अपनी बेटी के पास जाते थे या बेटी बाबा के पास आती थी, तो रसूल अल्लाह अपनी बेटी को बोसा लेते थे और बीबी की खुशबू को सूंघते थे, और जब ये बादे वफाते जनाबे खदीजतल कुबरा हुआ तो एक रसूल की बीवी ने एतराज कर दिया, या रसूल अल्लाह आप फातिमा को बोसा लेते हैं, इतना चाहते हैं, आप फातिमा से इंतहा मोहब्बत करते, भी इंतहा, इतनी ज्यादा मोहब्बत का सबब क्या है, तो अल्लाह के रसूल ने कहा था कि सुनो जब मैं शबे मेहराज अर्श की बुलंदियों पर गया था तो परवरदिगारे आलम ने मेरी बेटी के नूर को जिस सेब ने मुंतकिल किया था वो सेब खाने का मुझे हुक्म दिया, और जैसे ही मैंने वो सेब खाया मेरी बेटी का नूर मेरे अंदर मुंतकिल हो गया। हम जो ज्यारत वारिसा में पढ़ते हैं ना कि मिन असला बिशामिखा, जिसका नूर पाक और पाकीजा सुलबों से मुंतकिल हुआ, तो ये अइम्मे मासूमीन का नूर है, बीबी का नूर तो परवरदिगारे आलम ने अर्श की बुलंदियों पर महफूज रखा था, और ये नूर जो है वो दिया शबे मेराज रिसालत माप को एक सेब की शक्ल में। रसूल अल्लाह कहते मैंने वो सेब खाया और वो नूर जो है वो मेरे अंदर मुंतकिल हो गया, फिर इसके बाद ये नूर रहमे खदीजा में मुंतकिल हुआ, और इसीलिए अल्लाह के रसूल कहते हैं वो हदीस जो मैंने वादा किया था कि जरूर मैं आपको बताऊंगी, और आगे चल के ऐसा ना हो जाए कि मौजू और फैल जाए, मुझे समेटने में तक
तकलीफ हो जाए। कुछ वादे हैं जो इंशाल्लाह जरूर इस मजलिसों में पूरा करूंगी। बीबी का एक नाम है हौरा इंसिया, इंसानी शक्ल में हूर, और रसूल अल्लाह ने अपनी इस जौजा से बताया कि मेरी बेटी फातिमा, मैं इसलिए जब इसे बोसा लेता हूं मुझे जन्नत की खुशबू महसूस होती है। वो जन्नत जहां पे मैं जाके आया वो मेरी बेटी जहरा से मैं महसूस करता हूँ, दरख्त तूबा की खुशबू मैं अपनी बेटी से महसूस करता हूँ। ये असल में फातिमा हौरा इंसिया है, इंसानी शक्ल में मेरी बेटी फातिमा जहरा एक हूर है। और मेरी अजीज माँ बहने, कहते हैं कि अब्दुल्ला हाशमी ने जब इस हदीस को सुना, किताब में पढ़ा, चार मोतबर अहले सुन्नत की किताबों में ये रिवायत मौजूद है कि रसूल अल्लाह ने कहा कि बीबी हौरा इंसिया है। अब्दुल्ला हाशमी कहते हैं जब इन्होंने इस हदीस को सुना, अजायब फातिमी में लिखा है, उसने कहा खुदा की कसम जब तक इस हदीस को सोने के लफ्ज से न लिखूं मैं चैन से न बैठूं। और ये खड़ा हो गया, कहता मैं हदीस लिखूंगा खड़ा होके बैठूंगा नहीं। ये इतनी बड़ी बीबी की फजीलत है, ये खड़ा हो गया, बाकायदा सोने का पानी मंगाया और सोने के पानी से इसने इस हदीस को लिखा कि शहजादी फातिमा जहरा इंसानी शक्ल में एक हूर थी, हौरा इंसिया थी, और यही रसूल की बेटी। अब आप देखिए, ये वो शहजादी है कि जो इंसानी शक्ल में हूर बन के आई थी, लेकिन अगर बीबी की जिंदगी को देखे, बीबी की जिंदगी को देखे, तो नवे इमाम इमाम जवाद क्या कहते हैं अपनी जद्दा को सलाम करते हुए, नवे इमाम कहते हैं अस्सलामु अलैकी या मुमतहनतो इम्तहनके अल्लदी खलकके कबल अन यखलुकके फवजदके बेही साबिरा। मेरी उस जद्दा पर सलाम हो कि जिसको परवरदिगार आलम ने सब्र करने वाला, मुमतहना, इम्तिहान में ऐसा पाया कि जो मेरी जद्दा फवजद के बेही साबिरा, कब सब्र करने वाली थी, कब लवै यखलुक के, खुदा ने जब आपको खल्क भी नहीं किया था उस मौके पर मेरी को खुदा ने सब्र करने वाला पाया। और नवे इमाम इस ज्यारत का जवाब देते हैं, इमाम जवाब कहते क्या वजह आपकी जद्दा को ये कह के सलाम किया जाता है, मुमतहना, जिसका इम्तिहान लिया गया। नवे इमाम ने कहा वजह ये है, दुनिया में आने से पहले मेरी जद्दा ने तमाम इम्तिहान को कबूल कर लिया, और वो इम्तिहान अजीजों हमारे और आपके ऊपर जो इम्तिहान आते हैं ना, ये अचानक आने वाले इम्तिहान है, फिर भी हम बेताब, बेचैन, परेशान, शिकायतें करने लगते। बीबी के सामने खुदा ने इम्तिहान रखे, बीबी ने फवजद के बेही साबिरा, महबूद ने बीबी को सब्र करने वाला पाया। और कौन कौन से इम्तिहान, आप देखिए बीबी की जिंदगी, शहजादी की जिंदगी फजाइल बयान करे तो एक मसाइब की किताब है। जिंदगी का कौन सा मोड़ ऐसा है जिसमें बीबी ने इम्तिहान न दिया हो? बचपने में यतीमी का इम्तिहान, शौहर के घर में आई तो गुर्बत का इम्तिहान, बच्चों का इम्तिहान, फिर इसके बाद एक बच्चे को अपनी जिंदगी में शहीद होते हुए देखा। बीबी से बड़ा कोई है मुमतहना इम्तिहान देने वाला? 5 साल के सिन में जिसने मां को मरते हुए देखा। जब कोई छोटा सा बच्चा बचपने में कोई ऐसी चीज देखता है ना, उसके दिलो दिमाग पर ये चीजें नक्श हो जाती है, फिर वो कभी नहीं भूल पाता। 5 साल के सिन में बीबी ने मां को मरते हुए देखा, और मां की जरूरत तो जिंदगी के कौन से मोड़ पे औलाद को नहीं होती है। बीबी 5 साल के सिन में यतीम हो गई, और यही रसूल की बेटी, जो आखिरी इम्तिहान था बीबी का। और रसूल ने ख्वाब में आके बताया था कि बेटी अब तेरा इम्तिहान खत्म हो गया, मुसीबत के दिन खत्म हो गए, तेरा बाबा तुझे लेने के लिए आया। ये वो इम्तिहान था कि बादे वफाते रसूल, बीबी 3 दिन के बाद घर के दरवाजे पर बीबी के आग लगाई गई, जला हुआ दरवाजा बीबी के शिकम पे गिराया गया। बस यहां से बस नहीं हुआ, मुसलमान एहसान रसूल को भूल गए, उस रसूल के एहसान को भूल गए, और अली को सलाम करना छोड़ दिया, अली सलाम करे तो जवाब देना बंद कर दिया। जमाने ने ऐसे नजरें फेरी कि
चाहने वाले जो मुखलिस थे उनके लिए मदीना में रहना बड़ा दुश्वार हो गया। लिहाजा बिलाल कहते हैं, मैंने मदीना छोड़ दिया, बस अब मदीने में नहीं रह सकता था। मैंने रसूल की कब्र पे कसम का, या रसूल अल्लाह, अब मैं अजान नहीं कहूंगा, आपके बाद कोई इज्जत देने वाला नहीं है। और बिलाल मदीने से बाहर शाम की तरफ चले गए। चलते चलते रात हुई और बिलाल थक गए, और जब बिलाल सो गए तो ख्वाब में रसूल आए, और आने के बाद कहा, बिलाल सुकून की जगह मिल गई तुम्हें, मेरी बेटी बीमार है। जैसे ही ख्वाब में रसूल को देखा, रसूल रो रहे थे, कहते बिलाल तुम्हें सुकून की जगह मिल गई, मेरी बेटी बीमार है। बिलाल की आंख खुली तो जनाबे बिलाल को अंदाजा हुआ, मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी। लोगों ने दरे फातिमा को छोड़ दिया, लोगों ने बीबी को बुला दिया, मुझे मदीने को छोड़ना नहीं चाहिए था, लेकिन क्या करे, इन मजालिम को कोई सच्चा चाहने वाला देख भी नहीं सकता था। जब मैंने ये रिवायत किताब में पढ़ी ना, मैं कहूँ बिलाल तुम तो बर्दाश्त न कर पाए, तुमने मदीना छोड़ा, लेकिन कोई अली के दिल से पूछे, अली मदीने में कैसे दिनों रात गुजारते हैं, एक तरफ बिस्तर पे तड़पती हुई शहजादी को देख रहे हैं, दूसरी तरफ उन जालिमों को और गासिबों को देख रहे हैं। बिलाल कहते रात को आँख खुली, मैंने पलटना शुरू किया, चलना शुरू किया, अब शाम की तरफ पहले जा रहे थे ना, अब मदीने की तरफ वापस पलटे। यहाँ पे बिलाल पलट के मदीने में आए, वहाँ पे शहजादी ने कहा, अम्मा पिस्ता एक मुद्दत गुजर गई, मैंने बिलाल की अजान नहीं सुनी है। क्या बिलाल फातिमा के लिए अजान नहीं कह सकते? जनाबे पिज्जा कहती, बीबी आप इजाजत दे तो मैं कोशिश करके देखती हूँ। क्या वजह, बादे वफाते रसूल जमाने में नजरें फिरा ली है, रसूल की बेटी को बुला दिया है, बीबी आप इजाजत दे तो मैं कोशिश करके देखती हूँ। जनाबे पिज्जा गई, पता चला कि बिलाल ने तो मदीना छोड़ दिया है, अभी जनाबे पिज्जा वापस ही आई है बीबी को बताने के लिए, शहजादी बिलाल तो मदीने में नहीं है। कि दरवाजे पर दस्तक हुई, बीबी ने पूछा कौन, आने वाले ने कहा बीबी मैं बिलाल हूँ। क्या आप बीमार हो गई हैं? बिलाल को कैसे पता चला? रसूल ने बताया ख्वाब में आके, बिलाल मेरी बेटी बीमार है। शहजादी कहती, बिलाल मैं तुम्हें याद कर रही थी, मैं अभी तुम्हें ही याद कर रही थी। बिलाल एक बार अजान कह दो, बाबा के बाद एक मुद्दत गुजर गई, मैंने बिलाल तुम्हारी अजान नहीं सुनी है। बिलाल कहते, बीबी मैं नहीं अजान कह सकता, कब्र रसूल पे मैंने कसम खाई है, या रसूल अल्लाह आपके बाद मैं अजान न कहूंगा। शहजादी कहते, बिलाल मेरे लिए भी न कहोगे? अब बिलाल को समझ में आई बात, बीबी के
المستودع فيها بعدد ما احاط به علمك پروردگارا تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا کربلا کے تمام مظالم کا انتقام لینے خصوصاً ٹوٹی ہوئی جنت البقیع کو مقبرے میں تبدیل کرنے اپنے آخری حجت کے سحور میں تعجیل فرما معبود تجھے واسطہ اس رسول کی بیٹی کا جس نے بابا کے بعد وہ مصائب برداشت کیے اتنا ستایا گیا بی بی کو شہزادی نے مرثیہ پڑھا بابا آپ کے بعد وہ مصائب ڈھائے گئے جو دنوں پر پڑتے تو رات کی تاریکی میں بدل جاتے بی بی ایام فاطمیہ کی مجلس سے ہے پرسہ قبول کیجئے بابا کا نام اذان میں سن کے آپ بے ہوش ہو گئی لیکن ایک 4 سال کی بچی جب گلے میں رسی باندھ کے ابن زیاد کے دربار میں لے جائی گئی تشت میں کٹا ہوا سر حسین رکھا تھا مال اس سے ٹائم کی روایت ہے خدا نہ کرے کوئی بچہ بچپنے میں یتیم ہو جائے بیٹی اگر ضد کرتی ہے نا باپ کے میت پہ جانے کی جاتا ہے تلاش نہ کر پائے گی تیرے باپ کی میت کو کیسے سنگ دل ظالم تھے ابن زیاد نے ایک 4 سال کی بچی جس کے گلے میں رسی بندھی ہے تشت سے کپڑے کو ہٹایا تو بابا کا کٹا ہوا سر تھا اس ملون کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی چھڑی کو دندان مبارک پہ مارتا جاتا ہے کہتا جاتا ہے حسین تیرے دانت بڑے خوبصورت ہیں
बस रही हो, उस बच्चे ने किस दिल से देखा होगा। और फिर इसके बाद कहते हैं, हुसैन तेरे सर के बाल तो काले थे, ये सफेद कैसे हो गए। अजलो को मनन्ना इसी तरह बाबा से बनन। सकीना खड़ी हुई ये मंजर देख रही है। मैं एक जुमला कहूँ, जालिम खुदा लानत करे तेरे ऊपर, तू क्या जाने औलाद का दाग क्या होता है। लाशों पे लाशा उठाने वाला मेरा मौला, जब अकबर का लाशा उठाया तो इतना ज़हीम हो गया, सर के बाल सफेद हो गए। महबूब तुझे वास्ता मौला हुसैन के उस कटे हुए सर का, जिसे नज़र पर बलद उसकी बेटी देखती रही, कभी पत्थर पड़ते हुए देखा, कभी छड़ी मारते हुए जालिम खड़े। महबूद इन बुलंद आवाजों पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाओ। परवरदिगारा रोने वालों को कोई गम न दे सिवाय गमे सैयद शहदा के। तुझे वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का। माबूद हाजरीन मजलिस खुसूसन बानी मजलिस इनकी हर एक दिली जायज तमन्नाओं को पूरा फरमा। तुझे वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का। माबूद तमाम मरहूमिन की मगफिरत फरमा, उन्हें जबर मासूमिन में जगह इनायत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।